साथियों भारत सदियों से बड़े बड़े जहाज बनाने में एक्सपर्ट रहा है नेक जनरेशन रिफॉर्म्स देश के इस भूले हुए गौरव को फिर वापस लाने में मदद करेंगे बीते दशक में हमने 40 से अधिक शिप्स और पंडुपिया नेवी में इंडक्ट की है इनमें से एक दो तो छोड़ दें तो ये सब हमने भारत में ही बनाई है आपने आईएनएस विक्रांत के विषय में सुना होगा इतना विशाल आई विक्रांत भी भारत में ही बना है इसे बनाने के लिए जो हाई क्वालिटी स्टील लगी वो भी भारत में बनी थी यानी हमारे पास सामर्थ्य है हमारे पास कौशल की कोई कमी नहीं है बड़े शिप बनाने के लिए जिस राजनीतिक इच्छा शक्ति की जरूरत है उसका भरोसा मैं आज देशवासियों को दे रहा हूं साथियों देश के मैरिटाइम सेक्टर को मजबूती देने के लिए कल भी एक बहुत ऐतिहासिक निर्णय हुआ है हमने देश की पॉलिसी में एक बड़ा बदलाव किया है अब सरकार ने बड़े जहाजों को इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में मान्यता दी है जब किसी सेक्टर को इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में मान्यता मिलती है तो उसे बहुत फायदा होता है अब बड़े शिप बनाने वाली कंपनियों को बैंकों से लोन मिलने में आसानी होगी उन्हें ब्याज दर में भी छूट मिलेगी इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग के जितने भी और लाभ होते हैं वो सारे के सारे इन जहाज बनाने वाली कंपनियों को भी मिलेंगे सरकार के इस निर्णय से भारतीय शिपिंग कंपनियों पर पड़ने वाला बोझ कम होगा उन्हें ग्लोबल कंपटीशन में आगे आने में मदद मिलेगी साथियों भारत को दुनिया की एक बड़ी समुद्री शक्ति बनाने के लिए तीन और बड़ी स्कीम्स पर भारत सरकार काम कर रही है इन तीन योजनाओं से शिप बिल्डिंग सेक्टर को आर्थिक मदद मिलने में आसानी होगी हमारे शिपयार्ड्स को मॉडर्न टेक्नोलॉजी अपनाने में मदद होगी और डिजाइन और क्वालिटी सुधारने में भी बहुत मदद मिलने वाली है इन पर आने वाले वर्षों में সত্তর হাজার কারোড় রুপিয়ে সে জাদা প্রিয় দর্শক নরেন্দ্র মোদী বলছেন সমুদ্র থেকে সমৃদ্ধির নতুন অধ্যায়ে পদার্পণ করল ভারত প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী ঘোষণা করলেন ভারতীয় সিপিআর্ট শিল্পের জন্য একটি ঐতিহাসিক সংস্কার মোদীর এই পদক্ষেপে বড় জাহাজ নির্মাণ কেন্দ্রিক শিল্পকে অবকাঠামো হিসেবে স্বীকৃতি দেওয়া হয়েছে যার ফলে সিপিআর প্রতিষ্ঠানগুলো ব্যাংক থেকে সহজে ঋণ পাবে এবং কম সুদের হারে সুবিধা পাবেন তিনি আরও বলেন সত্তর হাজার কোটি টাকার তিনটি প্রধান প্রকল্প চালু হবে যা সিপিআরগুলিকে আধুনিকীকরণ উন্নত প্রযুক্তির ব্যবহার এবং গুণগত মান বাড়াতে সহায়তা করবে এই উদ্যোগ দেশের সামুদ্রিক শিল্পে নতুন প্রাণ সঞ্চার করবে এবং আন্তর্জাতিক বাজারে ভারতের প্রতিযোগিতা প্রতিযোগিতামূলক অবস্থানকে আরও দৃঢ় আরও দৃঢ় করবে মোদী গত দশকে ভারতীয় নৌবাহিনীর জন্য তৈরি হওয়া চল্লিশটির বেশি জাহাজ ও সাবমেরিনের কথা স্মরণ করিয়ে দিয়ে উল্লেখ করেন যে আইএনএস বিক্রান সহ বেশ কিছু গুরুত্বপূর্ণ যুদ্ধজাহাজ ইতিমধ্যেই দেশের নির্মিত হয়েছে যা ভারতীয় দক্ষতা ও সক্ষমতার প্রমাণ সর্বশেষ তিনি বলেন সিপিআর শিল্প শুধু জাহাজ নির্মাণ নয় এটি একটি বিস্তৃত শিল্প যা দেশের অর্থনীতি ও কর্মসংস্থান বৃদ্ধি করবে এই সংস্কার ভারতকে বৈশ্বিক জাহাজ নির্মাণ দুনিয়ায় শীর্ষ শতকরা দশকে নিয়ে আসবে এবং দেশের স্বাধীনতা ও সমৃদ্ধির দিশাই হবে এই উদ্যোগের মাধ্যমে ভারত বছরের প্রায় দু কোটি সরাসরি ও পরোক্ষ কর্মসংস্থান সৃষ্টির লক্ষ্য রাখে যা দেশের ভবিষ্যৎ উন্নয়নে বড় অগ্রগতি আনবে এখনকার রিপোর্টে পর্যন্তই চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে সঙ্গে থাকবেন ধন্যবাদ